انتی چھبیسواں باب اور وبا کے بعد خداوند نے موسیٰ اور ہارون کاہن کے بیٹے الیزر سے کہا کہ بنی اسرائیل کی ساری جماعت میں 20 برس اور اس سے اوپر اوپر کی عمر کے جتنے اسرائیلی جنگ کرنے کے قابل ہیں ان سبوں کو ان کے آبائی خاندانوں کے مطابق گنو۔ چنانچہ موسیٰ اور الیزر کاہن نے مواب کے میدانوں میں جو یردن کے کنارے کنارے یرہو کے مقابل ہیں ان لوگوں سے کہا کہ 20 برس اور اس سے اوپر اوپر کی عمر کے آدمیوں کو ویسے ہی گن لو جیسے خداوند نے موسیٰ اور بنی اسرائیل کو جب وہ ملک مصر سے نکل آئے تھے حکم کیا تھا۔ روبن جو اسرائیل کا پہلوٹا تھا اس کے بیٹے یہ ہیں، یعنی ہنوک جس سے ہنوکیوں کا خاندان چلا، اور فلو جس سے فلوئیوں کا خاندان چلا، اور ہسرون جس سے ہسرونیوں کا خاندان چلا، اور کرمی جس سے کرمیوں کا خاندان چلا۔ یہ بنی روبن کے خاندان ہیں، اور ان میں سے جو گنے گئے وہ 43,730 تھے۔ اور فلو کا بیٹا الیاب تھا، اور الیاب کے بیٹے نموئل اور داتن اور ابریام تھے۔ یہ وہی داتن اور ابریام ہیں جو جماعت کے چنے ہوئے تھے۔ اور جب قرآن کے فریق نے خداوند سے جھگڑا کیا تو یہ بھی اس فریق کے ساتھ مل کر موسیٰ اور ہارون سے جھگڑے، اور جب ان 250 آدمیوں کے آگ میں بھسم ہو جانے سے وہ فریق نابود ہو گیا، اسی موقع پر زمین نے منہ کھول کر قرآن سمیت ان کو بھی نگل لیا تھا، اور وہ سب عبرت کا نشان ٹھہرے۔ لیکن قرآن کے بیٹے نہیں مرے تھے، اور شمون کے بیٹے جن سے ان کے خاندان چلے یہ ہیں، یعنی نموئل جس سے نموئلیوں کا خاندان چلا، اور یمن جس سے یمینیوں کا خاندان چلا، اور یوکین جس سے یکینیوں کا خاندان چلا، اور زارخ جس سے زاریوں کا خاندان چلا، اور ساؤل جس سے ساؤلیوں کا خاندان چلا۔ سو بنی شمعون کے خاندان سے 22,200 آدمی گنے گئے۔ اور جد کے بیٹے جن سے ان کے خاندان چلے یہ ہیں، یعنی صفون جس سے صفونیوں کا خاندان چلا، اور ہیجی جس سے ہیجیوں کا خاندان چلا، اور سونی جس سے سونیوں کا خاندان چلا، اور ازنی جس سے ازنیوں کا خاندان چلا، اور ایری جس سے ایریوں کا خاندان چلا، اور ارود جس سے ارودیوں کا خاندان چلا، اور اریلی جس سے اریلیوں کا خاندان چلا۔ بنی جد کے یہی گھرانے ہیں، جو ان میں سے گنے گئے وہ 40,500 تھے۔ یہودا کے بیٹوں میں سے ایر اور اونان تو ملک کینان ہی میں مر گئے، اور یہودا کے اور بیٹے جن سے ان کے خاندان چلے یہ ہیں، یعنی سلہ جس سے سیلانیوں کا خاندان چلا، اور فارس جس سے فارسیوں کا خاندان چلا، اور زرہ جس سے زاریوں کا خاندان چلا۔ فارس کے بیٹے یہ ہیں، یعنی ہسرون جس سے ہسرونیوں کا خاندان چلا، اور حمول جس سے حمولیوں کا خاندان چلا۔ یہ بنی یہودا کے گھرانے ہیں، ان میں سے 76,500 آدمی گنے گئے۔ اور اشکار کے بیٹے جن سے ان کے خاندان چلے یہ ہیں، یعنی تولا جس سے تولیوں کا خاندان چلا، اور فو جس سے فوئیوں کا خاندان چلا، یوسوب
जिससे यसूबियों का खानदान चला, सिमरोन जिससे सिमरोनियों का खानदान चला। ये बनीशकार के घराने हैं। इनमें से जो गिने गए वो 64,300 थे। और जबलून के बेटे जिनसे उनके खानदान चले ये हैं, यानी सर्द जिससे सर्दियों का खानदान चला, अल्वोन जिससे अल्वोनियों का खानदान चला, येलीहेल जिससे येलहेलियों का खानदान चला। ये बनी जबलून के घराने हैं। इनमें से 60,500 आदमी गिने गए। और यूसुफ के बेटे जिनसे उनके खानदान चले ये हैं, यानी मनस्सी और इफ्राइम, और मनस्सी का बेटा मकीर था जिससे मकीरियों का खानदान चला, और मकीर से जल्लाद पैदा हुआ जिससे जल्लादियों का खानदान चला। और जल्लाद के बेटे ये हैं, यानी एजर जिससे एजरियों का खानदान चला, और खल्क जिससे खल्कियों का खानदान चला, और एसरियल जिससे एसरी एलियों का खानदान चला, और सिकम जिससे सिकमियों का खानदान चला, और समदिया जिससे समदियों का खानदान चला, और इफर जिससे हिफरियों का खानदान चला। और हिफर के बेटे सलहा फहाद के हां कोई बेटा नहीं, बल्कि बेटियां ही हुई। और सलहा फहाद की बेटियों के नाम ये हैं, मोहाला और नोहाहा और हुजाला और मिलाका और तेराजा। ये बनी मनस्सी के घराने हैं। इनमें से जो गिने गए वो 52,700 थे। और इफ्राइम के बेटे जिनसे उनके खानदान चले ये हैं, यानी सोतलहा जिससे सोतलियों का खानदान चला, और बकर जिससे बकरियों का खानदान चला, और तहन जिससे तहनियों का खानदान चला। और सोतलहा का बेटा ईरान था जिससे ईरानियों का खानदान चला। ये बनी इफ्राम के घराने हैं। इनमें से जो गिने गए वो 32,500 थे। यूसुफ के बेटों के खानदान ये ही हैं। और बिन्यामीन के बेटे जिनसे उनके खानदान चले ये हैं, यानी बलहा जिससे बलाइयों का खानदान चला, और अश्बील जिससे अश्बीलियों का खानदान चला, और अख्रियाम जिससे अख्रियामियों का खानदान चला, और सोफाम जिससे सोफामियों का खानदान चला, और हुफाम जिससे हुफामियों का खानदान चला। बलहा के दो बेटे थे, एक इर्द जिससे इरादियों का खानदान चला, दूसरा नुमान जिससे नुमानियों का खानदान चला। ये बनी बिन्यामीन के घराने हैं। इनमें से जो गिने गए वो 45,600 थे। और दान का बेटा जिससे उसका खानदान चला सोहाम था, उससे सोहामियों का खानदान चला। दानियों का खानदान यही था। सोहामियों के खानदान के जो आदमी गिने गए वो 64,400 थे। और आशर के बेटे जिनसे उनके खानदान चले ये हैं, यानी यमना जिससे यमनियों का खानदान चला, और असोवी जिससे असोवियों का खानदान चला, और बिरिया जिससे बिरहाइयों का खानदान चला। बनी बिरेहा ये हैं, यानी हिबर जिससे हिब्रियों का खानदान चला, और मलकियल जिससे मलकियलियों का खानदान चला। और आशर की बेटी का नाम सारा था। ये बनी आशर के घराने हैं। जो इनमें से गिने गए वो 53,400 थे। और नफ्ताली के बेटे जिनसे उनके खानदान चले ये हैं, यानी यसियल जिसे यसियलियों का खानदान चला, और जूनी जिसे जूनियों का खानदान चला, और यसर जिसे यसरियों का खानदान चला, और सलीम जिसे सलीमियों का खानदान चला। ये बनी नफ्ताली के घराने हैं।
और जितने इनमें से गिने गए वो 45,400 थे। सो बनी इसराइल में से जितने गिने गए वो सब मिलकर 601,730 थे। और खुदावन ने मूसा से कहा, इन्हीं को इनके नामों के शुमार के मुआफिक वो जमीन मिरास के तौर पर बांट दी जाए। जिस कबीला में ज्यादा आदमी हो उसे ज्यादा हिस्सा मिले, और जिसमें कम हो उसे कम हिस्सा मिले। हर कबीला की मिरास उसके गिने हुए आदमियों के शुमार पर मौकूफ हो, लेकिन जमीन कुर्रा से तकसीम की जाए, वो अपने अबाई कबीलों के नामों के मुताबिक मिरास पाए। और खास ज्यादा आदमियों का कबीला हो या थोड़ों का, कुर्रा से उनकी मिरास तकसीम की जाए। और जो लावियों में से अपने अपने खानदान के मुताबिक गिने गए वो ये हैं, यानी जेरसून से जेरसोनियों का घराना, केहात से केहातियों का घराना, मुरारी से मुरारियों का घराना, और ये भी लावियों के घराने हैं, यानी लिबना का घराना, हिब्रून का घराना, महेली का घराना, और मूशी का घराना, और कुरहा का घराना, और केहात से उमराम पैदा हुआ, और उमराम की बीवी का नाम युकबद था, जो लावी की बेटी थी, और मिस्र में लावी के हां पैदा हुई। इसी के हारून और मूसा और उनकी बहन मरियम इमराम से पैदा हुए। और हारून के बेटे ये थे, निदब और इब्हू और अलिजर और इतमर। और निदब और इब्हू तो उसी वक्त मर गए जब उन्होंने खुदा के हजूर ऊपरी आग गुजरानी थी। सो उनमें से जितने एक महीना और उससे ऊपर ऊपर के नरीना फर्जंद गिने गए वो 23,000 थे। ये बनी इसराइल के साथ नहीं गिने गए, क्योंकि इनको बनी इसराइल के साथ मिरास नहीं मिली। सो मूसा और एलिजर काहिन ने जिन बनी इसराइल को मुआब के मैदानों में जो यर्दन के किनारे किनारे यरहू के मुकाबिल हैं शुमार किया वो यही हैं। पर जिन इसराइलियों को मूसा और हारून काहिन ने दश्ते सीना में गिना था उनमें से एक शख्स भी इनमें ना था, क्योंकि खुदावन ने उनके हक में कह दिया था कि वो यकीनन बियाबान में मारे जाएंगे। चुनाचे उनमें से सिवा युफना के बेटे कालिब और नून के बेटे यशु के एक भी बाकी नहीं बचा था।